हेलो दोस्तों, हाय, वेलकम टू इन्फोटेक चैनल में आपका स्वागत है। क्या आप लैपटॉप का यूज करते हैं? आपके पास में लैपटॉप है, पावर का उसके अंदर में इशू आ रहा है, यानी आपने बैटरी लगा रखी है, उसके अंदर में आपने चार्जर भी लगा रखा है, लेकिन पावर बटन दबाने से आपका लैपटॉप स्टार्ट नहीं हो पा रहा है। यानी आपके पास में जो है एचपी का EliteBook लैपटॉप है 14 इंच का। इस लैपटॉप के अंदर में ये इशू आ सकता है, या फिर जनरली मैक्सिमम लैपटॉप के अंदर में, चाहे लिनोवा का हो, डेल का हो, या कोई भी लैपटॉप हो, उसमें इस इशू का सॉल्यूशन जो होता है वो सेम ही होता है जो मैं आज यहाँ पे बताने वाला। यानी आपका लैपटॉप अगर स्टार्ट नहीं हो रहा है पावर ऑन करने के बाद भी, तो उसके लिए आपको करना क्या है, वो सारी चीजें जानने के लिए इस वीडियो में बने रहिए। चलिए देख लेते हैं लाइव कि किस तरीके से आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे कि अगर आपका लैपटॉप का पावर ऑन करने के बाद भी आपका लैपटॉप स्टार्ट नहीं हो पा रहा है, तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एक आसान सा तरीका इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। क्योंकि यहाँ पे हम बताते हैं टेक्नोलॉजी की टिप्स और ट्रिक्स, और आपको सिखाते हैं बहुत कुछ ऑनलाइन से रिलेटेड। चलिए देख लेते हैं। जैसा कि हम देख रहे हैं यहाँ पे हमारे पास में लैपटॉप अवेलेबल है। अब इस लैपटॉप को जो है हम पावर ऑन करके देखते हैं। देखिए यहाँ पे हमने पावर बटन को ऑन किया। ऑन करने के बाद देखते हैं तो यहाँ पे आपका जो लैपटॉप है स्टार्ट नहीं हो पा रहा है, चाहे उसे कितनी भी बार आप प्रेस करें। उसके बाद में हम देखेंगे कि इसके बैटरी वगैरह या फिर चार्जर निकाल कर भी देख लेंगे। जैसे हम चार्जर लगा कर यहाँ पे देखते हैं कि हो सकता है बैटरी का इशू हो। चार्जर लगा कर हम इसके पावर को ऑन करते हैं। यहाँ पे हमने पावर ऑन किया, चार्जिंग ऑन कर तो भी जो है कोई तरीके का कोई रिस्पांस यहाँ पे नहीं मिल पा रहा है। यानी किसी भी तरीके का कोई लैपटॉप हो, इस तरीके का इशू अगर आपको आ रहा है तो आपको यही करना है जो मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। चार्जिंग हम निकाल लेंगे। उसके बाद जो है आपके लैपटॉप की बैटरी को हम रिमूव कर देंगे। जो भी बैटरी आपके लैपटॉप में लगी हुई, चाहे HP हो, चाहे आप लिनोवा का लैपटॉप यूज़ कर रहे हो, चाहे डेल का या तोशिबा का, किसी भी लैपटॉप के साथ में इस तरीके का इशू अगर आ रहा है तो आपको करना यही है जो प्रोसीजर मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। यहाँ पे आपको बैटरी को हम रिमूव कर देते हैं। रिमूव करने के बाद आपको करना है सिंपल सी एक प्रोसेस, और वो प्रोसेस आपको याद रखनी है कि किस तरीके से आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं घर बैठे। यानी आपने अपने लैपटॉप की बैटरी भी निकाल दी, चार्जर भी आपने रिमूव कर दिया। अब जो है आपको पावर बटन को प्रेस करना है। 30 सेकंड तक आपको पावर बटन को प्रेस रखना है। यानी आप जो है इस लैपटॉप या फिर किसी भी तरीके का कोई भी लैपटॉप हो, उसको आपको प्रेस करना है पावर बटन को। बैटरी भी रिमूव करना है और चार्जर भी आपका लगा हुआ नहीं होना चाहिए। अब हम इसे प्रेस कर रख देते हैं। 30 सेकंड तक आपका लैपटॉप का जो है पावर को हम प्रेस कर रखेंगे। और प्रेस करने के बाद में जब हम पावर से आपका रिमूव हो जाते हैं, अब जो है आपको यहाँ पे चार्जर लगा देना है आपके लैपटॉप में। या फिर आपकी बैटरी अगर अच्छी है तो आप बैटरी लगा सकते हैं। और बैटरी लगाने के बाद में या चार्जर लगाने के बाद में देखिए यहाँ मैं मॉडल आपको बता दूं कि HP का EliteBook लैपटॉप है, 847 सीरीज़ मॉडल है। अब हम पावर को ऑन करते हैं। यहाँ पे हमने पावर बटन को ऑन किया। ऑन करने के बाद देखिए ये देखिए आपका लैपटॉप शुरू हो चुका है। यानी एक सिंपल सी ट्रिक्स थी आपके लिए। तो इसी तरीके की जो ट्रिक्स है हम यहाँ पे हमारे इन्फोटेक चैनल पे आपको बता। तो चलिए देख लेते हैं। ये देखिए विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम का स्टार्ट हो चुका है, यानी विंडोज 7 आपका HP के अंदर में स्टार्ट हो चुका है। इस तरीके की टेक्नोलॉजी के टिप्स और ट्रिक्स पाने के लिए हमारे इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें, और नोटिफिकेशन यानी बेल बटन ज़रूर दबा दें, और थंब बटन को प्रेस करना ना भूलें। तो थैंक यू वेरी मच वंस अगेन, थैंक यू।